अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सोनिया खान और आज आप लोग के लिए लेके आई हूं बहुत मज़ेदार सी रेसिपी। ही बहुत इजी और सिंपल है, लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग को मेरी ये वीडियो और रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियोस। शुरू करते हैं। बनाएंगे हम बिल्कुल बेकरी वाले चॉकलेट बिस्किट, जिसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है हम आपको बताते जाएँ। 3 कप हमने मैदा लिया हुआ है और इसमें हमने 1 बड़ा चम्मच घी डालना है और इसको आटे की तरह हमने गूंदना है। ये इसमें बहुत अच्छे से मिला ली है। अब हमने लिए है कोको पाउडर, ये हमने इसमें मिक्स करना है। अब हमने इसमें डालना है खुश मिल्क पाउडर, ये हमने 2 चम्मच लिए हैं। शुगर हमने ली है तकरीबन हमने 5 से 6 चम्मच। इसमें एग डाल दिए, पाउडर लिया तकरीबन हमने 1/2 चम्मच। अब इन चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसकी मदद से इसको हमने बहुत अच्छे से मिक्स करना है। दूध हमने लिया हुआ है, इससे हमने इसको गूंदना है, थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें डालना है और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करना और हार्ड भी नहीं करना। देखिए जिस तरह हम अपने घरों में आटा गूंदते हैं सेम ऐसे ही इसको गूंदना है। ना ये बहुत हार्ड है ना ये बहुत सॉफ्ट है, ये बहुत ज़बरदस्त सा बन गया डो इसका। विदाउट ओवन ये इसको तैयार करने हैं। बटर पेपर लगाया है, इस पर थोड़ा सा हमने घी लगाया है ताकि इसके साथ चिपके ना। और जो हमने डो बनाया हुआ है बिस्कुट के लिए वो हमने इस तरह फैला दिया है। अब इसके ऊपर हम एक और बटर पेपर रखेंगे, उसके बाद हम इसको सेट करने के लिए फ्रिज में रख देंगे। और बटर पेपर लिए, इस पर हमने इस तरह घी लगा दिया, आप चाहें तो और भी लगा सकते हैं। और इस तरह हमने इस पर रख देना है, तो प्रेस कर देना है। अब हमने ये फ्रिज में रखना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। इसको रखना है फ्रिज में। हमारा सेट हो चुका है। अब हमने इसको फोल्ड करना है इस तरह करके, इस तरह पहले हम इस तरह कर लेंगे। ये बिल्कुल भी नीचे हमने घी लगाया, चिपका नहीं है। ये देखिए इसको थोड़ा सा हमने खींचना है ताकि ज़्यादा मोटा सा ना बने। बिल्कुल ऐसा करके हमने सारे पीसेस काट लेने हैं। मैंने मुख्तलिफ डिज़ाइनों के बनाए हुए हैं बिस्किट। अब हम इसको बेक करते हैं। बना रही हूँ मैंने हाई फ्लेम पे इसको काफ़ी गर्म कर ली है। अब हमने फ्लेम मीडियम कर देनी है और इसको ढक लेते हैं। बिस्कुट हमारे तैयार हो चुके हैं, अब हम इसको सर्व करते हैं। हमारे चॉकलेट बिस्किट बिल्कुल तैयार है, विदाउट ओवन के बने हैं। अगर आप लोग को मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारा शेयर कीजिए।